अपनी जान दे देना, पर बालों के साथ यह गलती कभी मत करना। अगर कर लिया तो आप भी अपने लंबे बालों में उलझकर परेशान हो जाएंगे। बालों को संभालते संभालते थक जाओगे, पर बालों की ग्रोथ रुकने का नाम नहीं लेगी। इन लड़कियों ने भी गलती से इस चीज को लगा लिया। अब देखो, बाल कटवाते कटवाते थक गई हैं, लेकिन बाल बढ़ना बंद ही नहीं हो रहे हैं। अगर ऐसी परेशानी आपको भी चाहिए तो इसके लिए 2 कप नारियल तेल लो, फिर उसमें कुछ कटे हुए प्याज, 2 चम्मच मेथी दाना, कुछ करी पत्ते और कुछ हिबिस्कस फ्लावर डालो। अब इन सभी चीजों को लगभग 10 मिनट तक उबाल लो, फिर इसे ठंडा करके छान लो। अब इस तेल को अपने बालों में अच्छे से मसाज करते हुए लगाओ। ऐसा आप हफ्ते में 2 से 3 बार करो। इससे बालों का झड़ना कम होगा और बाल तेजी से बढ़ेंगे। और हाँ, यह सफेद बालों को काला करने में भी मदद कर सकता है। भरोसा नहीं होता तो इस्तेमाल करके देख लो। और ऐसे ही हेयर केयर सीक्रेट टिप्स के लिए फॉलो जरूर करें।